कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग ठीक ठाक होंगे। मैं हूं सबा और मेरे चैनल का नाम है ब्यूटी एंड कुकिंग व्लॉग। तो जी आज है ईद और आज बनेंगे मज़े मज़े के पकवान। फ़िलहाल तो मॉर्निंग टाइम है, स्वीट चल रही हैं, कहीं पे मिठाइयाँ यमी यमी चल रही हैं और कहीं पे चल रही हैं सेवइयाँ। तो जी जनाब, आपने क्या बनाया है? तो मैंने कहा चलो सबसे पहले मैं विश करती हूँ, उसके बाद इंशाल्लाह रेसिपी भी डालूँगी। तो इसलिए मैं अपने ऑल फ्रेंड्स को दिल से ईद की मुबारकबाद देती हूँ। सबको ईद मुबारक।